मत काटो, मैं ही तुम्हें ठंडक देता हूँ। मुझे अपना काम करना है, मुझे इस काम के पैसे मिलेंगे। ओए इंसान, तुझे प्रकृति के खिलाफ अपराध के लिए गिरफ्तार किया जाता है। अब तेरा फैसला प्रकृति देवी करेंगी। अरे इंसान, आज प्रकृति के खिलाफ तेरे अपराध गिनाए जाएंगे। क्या तू गिन पाएगा अपने किए हुए पाप? तेरी वजह से जंगल खत्म हो रहे हैं, गर्मी बढ़ रही है, जानवर तड़प रहे हैं, इंसान खुद भी परेशान है अपनी गलती की वजह से। मुझसे गलती हो गई, मैंने सिर्फ अपने फायदे के बारे में सोचा। मेरे आसपास सभी पशु पक्षी प्रकृति सभी परेशान हैं। अब मैं पेड़ लगाऊंगा, सभी को विनती करूंगा, आप सब भी दुनिया को बचाएं, और प्रकृति नहीं तो कुछ नहीं। प्रकृति बचानी है तो अभी जागो, लाइक कर। अगर तू भी पेड़ लगाएगा कमेंट में लिख सेव नेचर। फॉलो कर दो ज्ञानी एआई को।